आज मैं बना रही हूँ कचौड़ी। आइए, वेलकम है सभी का हमारे यहाँ कचौड़ी खाने के लिए। जल्दी जल्दी आइए, पधारिए सभी लोग। कचौड़ियाँ गरम गरम डाल दी मैंने। आलू डाल रही हूँ इसमें। बन गई कचौड़ी, ये देखिए रेडी है कचौड़ी गरम गरम। आइए, जल्दी जल्दी आइए, फटाफट कचौड़ियाँ बन रही हैं आपके लिए। जल्दी जल्दी आइए कचौड़ियाँ खाने, फटाफट फटाफट। देखो कितनी गर्मी हो रही है, कितनी गर्मी हो रही है, कितना पसीना आ रहा है मुझे। गर्मी है। आज मैं बना रही हूँ कचौड़ियाँ नाश्ते में। नाश्ते में भी बनी थी, अभी लंच में भी बन रही है। ये हैं आलू, इसको डालेंगे इसके अंदर। फिर इसको करेंगे बंद। बताइए किस किस ने खाई है ये वाली कचौड़ी? किस किस के ने खाई है ये वाली कचौड़ी? किस किस के घर पे बनती है? बताइए जल्दी जल्दी मुझे, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए किस किस ने ये कचौड़ी खाई है। रेडी, आ जाओ आ जाओ, जल्दी जल्दी आ जाओ। स्वागत है आप सभी का मेरे ब्लॉग में। ब्लॉग में नहीं, मेरी किचन में। आप सभी का स्वागत है मेरी किचन में। रेडी हो गई मेरी कचौड़ियाँ तैयार। चलिए आइए, जल्दी जल्दी कचौड़ियाँ खाते हैं, ठीक है? चलिए बाय बाय।